एक शांत से बांस के जंगल में एक नन्हा पांडा रहता था। वो बहुत ही दयालु था और हर छोटी चीज का ख्याल रखता था। एक सुबह वो खेलते खेलते जंगल में आगे बढ़ा, तभी उसने जमीन पर बैठी एक नन्ही चिड़िया देखी। चिड़िया उड़ नहीं पा रही थी और डर के मारे कांप रही थी। पांडा धीरे से उसके पास बैठ गया। उसने अपने नर्म पंजों से चिड़िया को सहलाया और उसे हिम्मत दी। थोड़ी देर बाद चिड़िया ने अपने पंख हिलाए और उड़ने की कोशिश की। पांडा मुस्कुराया और पीछे हट गया। कुछ ही पल में चिड़िया आसमान में उड़ गई। ऊपर से उसने पांडा की ओर देखा और खुशी से चहचहाई। उस दिन पांडा समझ गया कि दया और प्यार से ही सबसे बड़ी खुशी मिलती है।